हेलो फ्रेंड्स, इंडिया शाही खाना खजाना में आपका स्वागत है। मैं रीता कुमारी आज आपसे सर्दियों की फेमस लड्डू गोंद की टेस्टी लड्डू को शेयर करने जा रही हूँ। गोंद खाने के अनेक फ़ायदे हैं। गर्भवती व स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए फ़ायदेमंद है। इससे हड्डियाँ मजबूत होती है, स्फूर्तिदायक है, हृदय रोग में उपयोगी है, पुरुषों को बलिष्ठ बनाता है, दांतों के लिए फ़ायदेमंद है, जोड़ों के दर्द में मिलता आराम है। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और ये उपयोगी भी है। तो चलिए सर्दियों की फेमस लड्डू गोंद की लड्डू को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले मैंने 100 ग्राम गोंद को लिया है। अब हम इसे कटोरी में डालकर इस तरह से मेजर कर लेंगे। अगर आप कटोरी से मेजर कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि यह आधा बड़ी कटोरी गोंद है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ गोंद छोटे छोटे टुकड़े में लगभग सेम साइज के हैं। अगर गोंद के कुछ टुकड़े बड़े साइज में हो तो आप इसे तोड़कर छोटे साइज में कर ले। बड़े साइज होने से गोंद अंदर तक नहीं अच्छी तरह से फ्राई हो पाते और दांतों में चिपकते हैं। बादाम आधा छोटी कटोरी, हरा किशमिश आधा छोटी कटोरी, काजू आधा छोटी कटोरी, मखाना 1 बड़ा कटोरी, सूखा नारियल जिसे हम गड़ी कहते हैं लगभग 80 से 100 ग्राम। आप चाहें तो सूखा नारियल का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। छोटी इलायची 8 पीस जिसे मैंने छीलकर बीजों को क्रश कर लिया है। बेसन 2 बड़ा चम्मच, गुड़ 3/4 बड़ा कटोरी। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने ढेले वाले नॉर्मल गुड़ का यूज किया है जो चिपचिपी होती है और इससे लड्डू बांधने में आसानी होती है। गेहूं का आटा 1 बड़ा कटोरी। फ्रेंड्स, यहाँ गोंद जितना है उससे डबल हमें गेहूं का आटा लेना है। तो चलिए गोंद की लड्डू को बनाना शुरू करते हैं। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई को लो फ्लेम पर गर्म कर लिया है। अब हम इसमें 1 चम्मच देसी घी को ऐड करेंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें बादाम को डालकर इसे लो फ्लेम पर 1-2 मिनट फ्राई करेंगे। बादाम खाने के अनेक फ़ायदे हैं। बादाम खाने से दिमाग का विकास और याददाश्त मजबूत होता है। बादाम खाने से इम्यूनिटी बूस्ट होता है। बादाम खाने से बोन हेल्दी होता है। अब बादाम अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। अब हम इसी कढ़ाई में काजू को 1 मिनट के लिए हल्का फ्राई कर लेंगे। काजू में कैल्शियम और मैग्नीशियम पाया जाता है जो बोन के लिए फ़ायदेमंद है। काजू खाने से शरीर में ग्लूकोज लेवल कंट्रोल रहता है। काजू डायबिटीज़ पेशेंट के लिए फ़ायदेमंद है। अब काजू हल्का फ्राई हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम हरा किशमिश को भी आधा मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। हरा किशमिश फाइबर से भरपूर होता है। हरा किशमिश खाने से हृदय स्वस्थ रहता है, एनीमिया की समस्या से बचाव होता है, पाचन क्रिया में सुधार होता है। अब हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसी कढ़ाई में 1 चम्मच घी को ऐड करके मखाना को फ्राई कर लेंगे। यहाँ फ्रेंड्स ध्यान दें कि हमें सभी ड्राई फ्रूट्स को लो फ्लेम पर फ्राई करना है। मखाना प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। इसे खाने से वजन कम होता है, ब्लड प्रेशर में फ़ायदेमंद है, अनिद्रा में मखाना खाना फ़ायदेमंद है, मसूड़ों के लिए मखाना खाना फ़ायदेमंद है। इसे भी हम 4 से 5 मिनट लो फ्लेम पर अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। अब हम इसी कढ़ाई में 3 बड़ा चम्मच देसी घी को ऐड करेंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाए तब हम गोंद को थोड़ा थोड़ा डालकर लो फ्लेम पर चलाते हुए फ्राई करेंगे कुछ इस तरह से। फ्रेंड्स, यहाँ हमें गोंद को बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करना है, नहीं तो गोंद अंदर से अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा और दांतों में चिपकेगा।
लगभग 2-3 मिनट बाद जब गोंद अच्छी तरह से फूलकर फ्राई हो जाए तब हम इसे झंझरे की हेल्प से साइड कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा घी कढ़ाई में गिर जाए। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। इसी तरह हम सारे गोंद को बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि अब सारी गोंद अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। इसी कढ़ाई में अब हम 2 बड़ा चम्मच देसी घी को ऐड करेंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें 2 चम्मच बेसन को ऐड करेंगे। अब हम स्पैचुला की हेल्प से इसे चलाते हुए भूनेंगे। इसे हमें चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनना है। फ्रेंड्स, बेसन ऐड करने से गोंद का लड्डू का टेस्ट और अधिक बढ़ जाता है। लगभग 2-3 मिनट बाद आप देखेंगे कि बेसन बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ गया है। इसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है। जब बेसन में हल्का बबल्स और सोंधापन की खुशबू आने लगे, इस स्टेज पे हम इसमें आटा को ऐड करेंगे। अब हम सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पहले तो ये हमें बिल्कुल ड्राई लगेगी, लेकिन धीरे धीरे जब सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी। इसे हमें बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए भूनना है। जब तक आटा भून रहा है तब तक हम गोंद को क्रश कर लेते हैं। अब हम सभी गोंद को प्लेन ग्लास या कटोरी के बैक साइड से दबाते हुए क्रश कर लेंगे कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं कि गोंद अच्छी तरह से क्रश हो गई है। दूसरी तरफ आटा भी गोल्डन ब्राउन होकर अच्छी तरह से भून चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब चलिए हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स को ग्राइंडिंग जार में डालकर दरदरा ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ मैंने नारियल को छोटे छोटे पीसेस में काटकर ग्राइंडिंग जार में डालकर दरदरा ग्राइंड कर लिया है। अब हम सभी को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। नारियल के बाद मैंने बादाम को दरदरा ग्राइंड कर लिया है। बादाम के बाद मैंने काजू को दरदरा ग्राइंड किया है। काजू के बाद मैंने मखाना को दरदरा ग्राइंड किया है। उसके बाद मैंने किशमिश को ऐड किया है। किशमिश के बाद मैंने गोंद को ऐड किया है। उसके बाद मैंने आटा और साथ ही साथ इलायची को ऐड करके सभी को अच्छी तरह से मिक्स किया है। जब सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम इसके बीच में एक छोटा सा गड्ढा करेंगे। दूसरी तरफ हम कढ़ाई में आधा छोटी कटोरी पानी को ऐड करेंगे। अब हम इसमें गुड़ को ऐड करेंगे। यहाँ गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा। फ्रेंड्स, यहाँ हमें गुड़ की चाशनी नहीं बनानी है, बल्कि गुड़ को उतना ही पकाना है जब तक कि गुड़ अच्छी तरह से गल जाए। जब गुड़ अच्छी तरह से पिघल जाए और उसमें हल्का बॉयल आने लगे, उस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम को ऑफ करके इसे मिक्सचर में मिक्स करेंगे। अब हम स्पैचुला की हेल्प से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो लास्ट में हम इसमें 2 चम्मच देसी घी को ऐड करेंगे और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ हमें मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मिक्सचर को थोड़ा सा स्पैचुला से दबा देना है ताकि मिक्सचर जल्दी ठंडा ना हो जाए और हम आसानी से इसके लड्डू बना सकें। अब हम अपने दोनों हाथों को देसी घी से ग्रीस करके मिक्सचर को साइड से उठाते हुए लड्डू को बांधेंगे कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं लड्डू हमारा कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, यहाँ हमें लड्डू को गरम ही बांधना है। ठंडा होने के बाद लड्डू बांधने में परेशानी होती है। इसी तरह हम सारे लड्डुओं को बांधकर फटाफट तैयार कर लेंगे। मैं लड्डू बांधने के प्रोसेस को एक बार फिर से दिखा रही हूँ ताकि लड्डू बांधने में आपको किसी भी तरह का परेशानियों का सामना ना करना पड़े। अब हमारी गोंद की टेस्टी लड्डू बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखने में जितना यम्मी लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी है। अब चलिए हम देखते हैं ये कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। तो आपने देखा ये कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है।
फ्रेंड्स, एक बार मेरे तरीके से गोंद की टेस्टी लड्डू बनाकर देखें। यकीन मानिए, बच्चे से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। हैव ए नाइस डे।